हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे। तो आज की वीडियो में हम लोग फिर से खेल रहे हैं बेंडी एंड इंक मशीन। तो मुझे पावर स्टेशन नहीं मिला था पहले की तरह, तो मैं यहाँ पे आया हुआ था, लेकिन यहाँ पे कुछ खास तो मुझे मिला नहीं। तो मैं अब जा रहा हूँ ऊपर। और मैंने बीच बीच के कुछ वीडियो देखे, तो वहाँ पे जहाँ पे लकड़ी गिरी थी उस जगह पे जाना है हमें। हाँ, यहाँ पे गिरी थी और हमें जाना है यहाँ पे। लो प्रेशर हाँ करना तो मुझे, और मैंने बस यहीं तक वीडियो देखी थी। सारी वीडियो मैं बाद में देख लूँगा पक्का। मुझे यहाँ पे करना क्या है मुझे समझ नहीं आ रही। क्या मुझे यहाँ पे ये चीज़ें आई थिंक प्लेस करनी है, क्योंकि मैं बीच में की वीडियोस तो देख। ओ यहाँ पर कोई तो रखा होगा। क्या कर रहे हो सर आप, बता। वो क्या है, मैं से इंटरेक्ट कर सकता हूँ। कुछ मिल गया हमें। पाना पाना, हाँ यहाँ पे। चलो ये तो हो गया। अब क्या, टेडी बियर। एक सेकंड, क्या है ये? तो बेंडी लग रहा है मुझे, कोई टेडी बियर आई थिंक, क्योंकि बैठा हुआ ये खड़ा है। म्यूजिक का सिंबल, और ये क्या है पता नहीं। ये देखो, मुझे ये तो मिल गई। कर रहा हूँ, कहाँ है भाई? क्या क्या है? आना तो मिल गया। बाकी सारी छोटी छोटी चीज़ें दिख नहीं रही। अब शायद कुछ डोर अनलॉक हो जाए प्लीज़ यार। बूस्ट मिलेगा पबजी लॉजिक कैश पर। नहीं सुनना मुझे फिर से। दे दो रे। तूने एक्सपायरी डेट भी देखी है इनकी? हैं, ऐसे ही पी रहे हैं। क्या चाहिए हमें? और बंद है ये भी। बस एक सूप। रुको रुको देख लेता हूँ। और कुछ बंद भी नहीं कर सकता मैं। तो डॉल मिल गई हमें। इसकी आवाज मुझे बहुत पसंद आई। मैं एक साथ सब नहीं ला सकता। ये क्या है? इंक प्रेशर। राइट, चलो पहले इसको तरफ क्या है। मैं इतना बकवास, मुझे वो लकड़ी कहाँ गिरी थी मुझे याद नहीं आ रहा। यहाँ से निकल के वहाँ पर गिरी थी यार। मैप वैप दे दो मुझे। ओह, मैप की ज़रूरत नहीं है, ये सर मुझे है रास्ता बताने के लिए। जंप जंप जंप। यहाँ पे नहीं, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे। क्या मिली थी मुझे? टेडी बियर। मैं उसको वापस उठा नहीं सकता। और आई थिंक ओ भाग गया। मुझे आई थिंक अब यहाँ से इधर। चलो ये तो, और क्या मिलेगा हमें? ये क्या है? नई प्लेसेस, हाँ। ओह नहीं, इंटरन। क्या हाल चाल सर आपके? नहीं, ये नई प्लेस नहीं लगती। तो वही है, इंक मशीन लेकर जाएगा मैं।
और यहाँ पे कुछ ओ, ये क्या है? गेम। क्या ना करें मेरे साथ। इतना गंदा निशाना मेरा आज तक नहीं था। छोड़ दो सर। यार मुझे कुछ मिलेगा तो देख। मैं यहाँ पे आया, कुछ बंद हुआ और मुझे ये मिल गया। सीढ़ी भी मिल गई, बेंडी वाली सीढ़ी। हम उसको बजा नहीं सकते लेकिन लगता है। चलो इसको रखते हैं। यहाँ पे झिलमिल क्यों हो रही है? राइट, मार रिकॉर्ड प्लेयर फेंक के। ओ इधर नहीं, इधर। खुद की मारते मारते जाएंगे, इधर मुड़ेंगे और रिकॉर्ड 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 रिकॉर्ड। हाँ यहाँ पर रिकॉर्ड रखें। और क्या चाहिए? अभी भी लो प्लेस्टर लेंगे। ये है क्या? मुझे बैग जैसे इंक है। अच्छा मैं समझ गया इंक है ना। और ये क्या? बुक है। बुक आई थिंक मुझे कहाँ मिलेगी? बुक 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 कहाँ? उससे पहले इंक देख लेते हैं। इंक तो इधर उधर हर जगह पड़ी हुई रहती है। ये अभी तक नहीं खुला। प्लीज खुल जा। बाय द वे जंप स्केयर कर रखा हुआ था। पर मुझे तो कोई जंप स्केयर नहीं दिखा इसमें। कुछ भी मतलब ना। ये इंक प्रेशर का मैं करूँ क्या? अच्छे से इंक बढ़ेगी लेकिन वो लो प्रेशर में तो मुझे यहाँ पे बाद में आना है। मैं कहाँ घुस जा रहा हूँ? यहाँ सब जगह तो तुमने बंद करके रखी हुई है। देखता हूँ। सर आप बहुत बुक पढ़े हुए लगते हो। क्या आपके पास कोई बुक है तो दे दो। मेरे पेज निकले हुए हैं इसके। आपके दिल में भी बुक बसते होंगे यार। कहीं तो मुझे कुछ दिख नहीं रहा। ओके तो हम इससे इंटरेक्ट कर सकते हैं क्या? यहाँ पे हड्डी है। वाह, आपकी हड्डी है सर, खा लेना। और कुछ तो नहीं दिख रहा मुझे यार। वो क्या तो मुझे चाहिए? मुझे इतना मत भगाओ यार। सामने सामने दे दो। हाँ। सामने सामने दे दो ना यार। क्यों इतना भगा रहे हो? मैं हमेशा राइट ले रहा हूँ। अच्छा मैं समझ गया। मैं हमेशा इधर जा रहा हूँ क्योंकि मेरा ब्रेन इधर बोल रहा है। हाँ तुम अभी चालाक हो। यहाँ पे दो वेज आते हैं। इधर से दो वेज आते हैं। उधर भी जाना होता है। नहीं इधर नहीं जाना होता है, इधर जाना होता है। ये देखो यहाँ से डेंजर कीप आउट। सॉरी। मैं यहाँ पे भी देखो कुछ तो मिलेगा। हाँ यहाँ पे मिलेगी। हाँ अब क्या बचा देखते हैं। मैं इसको खोलता हूँ। नहीं सब तो मिल ही गया मुझे लग रहा है बाय द वे। बस वो इंक नहीं मिली मुझे। कहाँ होगी वो इंक? इधर तो मैं आया हूँ। एनीबडी हैव सम इंक? बुक भी इधर ही है। अरे उठा ना। अब बस इंक चाहिए। बस एक चीज वो है इंक, जो हर जगह है लेकिन बोतल वाली चाहिए मुझे। इंक तो नहीं दिख रही मुझे। आई थिंक मुझे पहले जाकर देखना चाहिए। होपफुली इन दोनों से ही हाई प्रेशर हो जाए। इंक की जरूरत पड़े मुझे। किधर इधर
नहीं इधर। चलो यार जल्दी जल्दी। इंक मशीन के पास है, इंक मशीन के पास नहीं, इधर। और फिर इधर। यार मुझे रास्ता ढूंढने में बहुत दिक्कत हो रही है। बुक इधर और ये इधर हो गया। लो प्रेशर अभी बता रहा है। ये इंक मुझे डालनी होगी, तू बैठ गया यार इसके ऊपर। इंक प्लीज कहीं तो मिल जा जल्दी से। अभी भी कुछ नहीं खुल रहा। इधर नहीं जाना है, स्ट्रेट दिस वे, दिस वे। नहीं नहीं, इधर नहीं करना है। फिर से मैं उसी वे पे आ गया यार। यार झाँक के तुझे मिल क्या रहा है? अंदर जाना है, इधर भी तो कुछ हो सकता है। कहाँ मिलेगी इंक मशीन? इंक मशीन में बोल रहा इंक। बाय द वे मुझे लगता है इधर मैं आया हूँ। मैं उधर जाके देखना चाहता था। और या अब देखते हैं। कुछ भी दे दो यार। अच्छा इधर नहीं आया ना मैं। ये एग्जिट है, इधर तो जाना देंगे ना मुझे। ये मैं भी जानता हूँ, वहाँ पे थी एंट्रेंस। अब इंक मिलेगी मुझे इंडेक्स पे। सूप सूप है वहाँ पे। पबजी लॉजिक बूस्ट मिलेगा। ये ड्रॉप्स बनाए क्यों है यार तुमने, जब इनमें से कुछ मिलता भी नहीं है तो। ये भी लॉक है। यही कहीं। क्यों भाई? यार मेरा दिमाग खराब हो रहा है। कहाँ है यार इंक? ओ यहाँ है। इंक पर डेडली साइन क्यों बना हुआ था? हाँ अब मुझे 50 किलोमीटर जाना। इधर फिर इधर। इंक कहाँ है तू? हाँ यहाँ तो सीढ़ी है। समवेयर कहाँ? मैं जानता हूँ कहाँ पे। न्यू ऑब्जेक्ट सॉरी, मैं जानता हूँ कहाँ पे। 50 बार वहाँ पे चल गया हूँ मैं। बस यही पाथ फॉलो करना अपने को। जंप स्केयर तो बिल्कुल नहीं था ये भी जंप स्केयर नहीं था। ओ क्या हुआ? इंक भागो। इंक कितनी ज़्यादा इंक भर गई। बाय द वे न्यू ऑब्जेक्टिव क्या? टर्न ऑन द इंक मशीन। क्यों नहीं? कैसे भाई? एक्सक्यूज मी, टर्न ऑन द इंक मशीन। कैसे? इंक मशीन तो यहाँ पे है और नहीं हुई अभी तक ये। ओह उधर ना, उधर उधर। यहाँ पे ऑन होगा इंक मशीन। और वो मक्कार अभी तक भाग गया होगा 110%। अभी भी यही है।
पक्का मर गया वो, ऐसे ही दिया हुआ था। मुझे लगा था ये हाई प्रेशर होगा। ओके, ओहो अंधेरा हो गया। अंधेरा क्यों कर दिया? अच्छी तो रोशनी चल रही थी, तुम लोगों को रोशनी से क्या दिक्कत है? अब क्या इंक मशीन में देखने जाओ? कर दी भाई ऑन इंक ही। कर तो दी मैंने इंक मशीन, अब क्या देखने जाऊं? ओ वहां पे भी तो एक बटन था। अरे यार कूद जा। व्हाट? क्या मजाक है ये? ओ वो भाई क्या मजाक था ये असली क्या मजाक था ये? मैं गिर कैसे गया? क्या स्केप द वर्कशॉप? एग्जिट कहाँ? ओ भाई ओ नहीं, क्या क्या मजाक हो तो रहा नहीं। कहाँ कहाँ वो? इधर इधर मेरी कम एग्जिट इधर ना, मैं डूब रहा हूँ। एग्जिट है इधर, गिर गया रे। डेंजर की पाउट। ओ भाई सो गाइस हमने स्किप कर लिया है वर्कशॉप को, मतलब आधा अधूरा जो भी मतलब वही। तो होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर आई होगी तो कर दीजिएगा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर, और आगे देखने के लिए यहाँ पे बने रहिए।